अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं नज़ाकत भट्टी। आज ही दोबारा सेक्टर एल की साइड पे हम खड़े हुए हैं। मैंने लास्ट टाइम थोड़ा सा आपको बताया था कि नेक्स्ट जो हमारा स्टेप है उसमें हमने जितनी भी हमारी बाउंड्री वॉल है उसकी हमने आरसीसी करनी है, प्लस जो है डीपीसी लेवल पे जो प्लंथ बीम हमारा आता है वो हमने डालना था। व्यूअर्स आज आपको दिखा देते हैं। ये देखें बैक साइड पे शटरिंग हो चुकी है जी प्लंथ बीम की। आप देख सकते हैं हमारा चुनाइयों का भी काम देख लें, अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट है और एक अच्छी फिनिशिंग के साथ है। इस तरफ शटरिंग देख लें तो ये बाउंड्री वाल की जो शटरिंग है मेरी ये कंप्लीट हो चुकी है। बाकी व्यूअर्स आ जाएं, मैं आपको थोड़ा सा और बता देता हूँ। आपको लास्ट टाइम मैंने आपको बताया था जी कि नेक्स्ट स्टेप में हम जो है वो इसका जो है वो करेंगे, जो हमारे वाटर टैंक्स हैं इनकी भी हमने जो है वो इसको ये करना है कि इसकी जो है वो रूफ डालना है, हमने ऊपर छत डालनी है। व्यूअर्स एक और आपको थोड़ा सा बता देता हूँ, वाटर टैंक को हमेशा हम अंदर से जो है वो ज़ीरो की चिप्स करते होते हैं वाटर प्रूफिंग के लिए। वैसे तो आरसीसी खुद बजाते खुद जो है ये पानी को बाहर नहीं जाने देती, लीकेज नहीं होती, फिर भी हम एहतियातन कल को कोई लीकेज का कोई जो है वो कोई इस तरह का कोई खदशा ना हो तो हम वाटर टैंक्स को अंदर से ज़ीरो की चिप्स करते हैं, ताकि कभी भी जो है वो लाइफ टाइम ये जो है अब इंशाल्लाह ये वाटर प्रूफ रहेगा, बाहर इसकी जो है सीपेज नहीं आएगी। व्यूअर्स इस तरफ मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये देखें मेरा स्टील जो है इस टाइम रेडी है, जो कि मेरे जो है वो प्लंथ बीम के जो बीम बने हुए हैं हमारे, ये आप देख लें। इस तरह की कंस्ट्रक्शन होती है जी बैरियर एनक्लेव के अंदर, बहुत ही सॉलिड। अब ये सारे बीम जो हैं ये रखे जाएंगे प्लंथ बीम जो है ये डीपीसी लेवल के ऊपर, फिर इनके ऊपर भराई होगी। इस तरफ ये जो शटरिंग है ये हमारी कंप्लीट है जी आरसीसी की, और मेरे कैमरा मैन आपको दिखा देंगे कि शटरिंग वर्क हमारा देख लें आप कि हमने बिल्कुल नई प्लाइयाँ जो हैं वो यूज़ की हुई हैं, और इंशाल्लाह जब इसकी फिनिशिंग आएगी तो वो भी हम आपको दिखाएंगे कि कितनी खूबसूरत जो है इसकी फिनिशिंग आती है। व्यूअर्स कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड मज़ीद जो है वो टिप्स आपको यहाँ से मिलती रहेंगी इस प्रोजेक्ट से, और अगर आप अपना घर बनवाना चाह रहे हैं तो मेरा नंबर जो है वो स्क्रीन के ऊपर आपको नज़र आ रहा होगा, आप मुझे कॉल कर सकते हैं। कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड इंफॉर्मेशन के लिए, कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड किसी भी किस्म की अगर आपको कोई चीज़ जो है वो कोई रिक्वायर्ड है, कोई पार्टी रिक्वायर्ड है, बैरियर एनक्लेव के अंदर आपको कोई इलेक्ट्रिशियन चाहिए, प्लम्बर चाहिए, तो हम विदाउट एनी चार्जेस वो पार्टी आपको रेफ़र कर देंगे। तो अपना रखें बहुत सारा ख्याल, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।